तोते ने खोला जंगल का पहला ब्यूटी पार्लर, नाम था तोता टच। ग्राहक, लोमड़ी बोली, आईब्रो ठीक करो, बॉयफ्रेंड आ रहा है। भालू बोला, मेरी दाढ़ी में गुलाब लगा दूं? तोते ने कंघी की जगह झाड़ू उठा ली। लोमड़ी, ये क्या, घर साफ कर रही हूँ क्या? फेस पैक लगाया, लेकिन था हाथी का मड पाउडर। सबके चेहरे हो गए सीमेंट जैसे। तोता बोला, 100% नेचुरल जंगल लुक। बंदर, नेचुरल नहीं, हॉरर फिल्म लग रहे हैं सब। अब पार्लर बंद और तोते की नई जॉब, सड़क किनारे झाड़ू वाला।